छोटे कपड़े धोने में बड़े झंझट से परेशान? अब ये लाइट वेट टर्बो वॉशिंग मशीन आपकी टेंशन धोकर रख देगी। इसका टर्बाइन रोटेशन ऐसा घुमाएगा कि कपड़े चकाचक हो जाएंगे। मोजे और रुमाल भी इसे देखकर कहेंगे, वाह भाई, ये तो स्पा ट्रीटमेंट है। यूएसपी पावर और सक्शन कप का जादू ऐसा कि ये हमेशा स्टेबल रहेगा। बिजली की चिंता? अरे भाई, ये पानी भी बचाए और टेंशन भी। ट्रेवल, हॉस्टल या घर में जहां ले जाओ, ये आपका भरोसेमंद साथी बन जाएगा। अब कपड़े धोना नहीं, मजेदार काम बनेगा। तो अब इंतजार मत करें, ऑर्डर करने के लिए अभी कमेंट करें और अपना ऑर्डर अभी प्लेस करें। अन्यथा हमारी वेबसाइट है levelupblast.com। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9998705905।